देखेंगे ये है उषा का बिल्कुल ब्रांड न्यू फैन। इसमें प्रॉब्लम है कि ये नहीं चल रहा है, तो ठीक है पहले हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे क्यों नहीं चल रहा है। पहले यहाँ पे स्विच बोर्ड द्वारा सप्लाई देके चेक करेंगे इसका क्या कंडीशन है। तो यहाँ पे तो ये घूम रहा है, ऐसा हो सकता है कि इसमें वायर का प्रॉब्लम है और थोड़ा सा ये साउंड भी कर रहा है, तो ठीक है। यहाँ पे देखेंगे चलने के लिए तो बिल्कुल ये सही चल रहा है, लेकिन इसमें साउंड आ रहा है, तो ठीक है। ठीक है, यहाँ पे हम बॉडी को ओपन करेंगे। ऐसे भी अगर ठोकने पे निकल जाता है, नहीं तो फिर हम यहाँ से ऐसे भी ऊपर से हिट करते हैं तो ये बाहर आ जाता है। तो यहाँ पे तो इसका बिल्कुल ये ओके दिख रहा है वायर। हम यहाँ से रिंग को बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पे साफ्ट कटा हुआ है, यहाँ पे पास से दिखाएंगे तो यहाँ पे स्क्रैचेस आया हुआ है, यानी साफ्ट इससे कटा हुआ है, तो ठीक है। देखेंगे ऊपर का भी साफ्ट कटा हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पे ये ब्लैक हो रखा है। अगर यहाँ पे साफ्ट नहीं कटता तो ये ब्लैक नहीं होता। और यहाँ पे इसका बैरिंग भी खराब है, यहाँ पे इसका बैरिंग का भी इनर डाया इससे कटा हुआ है, तो ठीक है बैरिंग भी हम चेंज कर लेंगे। इससे हम घुमाते हैं ऊपर से तो बैरिंग बाहर आ जाता है, तो ठीक है इससे हम बैरिंग बाहर निकाल लेंगे। दोनों साइड हम पिन मार लेंगे, ज़्यादा पिन नहीं मारेंगे क्योंकि बिल्कुल थोड़ा सा कटा हुआ है, तो हल्का हल्का पिन दोनों साइड हम मार देंगे। न्यू बैरिंग लेंगे और ऊपर से ऐसे किसी भी पाइप टाइप का कुछ भी लें और बैरिंग को यहाँ पे हम ठोक देंगे। देखेंगे बैरिंग फिक्स अपने जगह पे आ चुका है। इसके बाद हम फिटिंग करेंगे। सबसे पहले टॉप कवर को फिटिंग करते हैं। यहाँ पे हल्का हल्का ऊपर से हिट करेंगे, बिल्कुल अपने फिक्स जगह पे आ जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे रिंग लगा देंगे। फैन फिट करें, यहाँ पे दिखाएंगे रिंग और जो इसका कॉइल है बिल्कुल इक्वल होना चाहिए, बिल्कुल ही बराबर होना चाहिए ताकि अच्छे से मैग्नेट बने। यहाँ पे दिखाएंगे, देख रहे हैं ना ही कोई अप है और ना ही कोई डाउन है, बिल्कुल एक लेवल का है। यहाँ पे काफी अच्छा मैग्नेट बनेगा और शानदार स्पीड होगा, तो ठीक है फाइनली इसको फिटिंग करते हैं। न्यू फैन हो या फिर ओल्ड फैन हो, हमेशा ये जो रबड़ का आता है हैमर, इसका यूज करने से यहाँ पे देखेंगे पेंट भी नहीं खराब होता है। फैन है उल्टा सीधा बिना इसको उठाए हुए वैसे ही चेक कर सकते हैं। अगर राइट से लेफ्ट की ओर ऊपर का आ रहा है तो ये सीधा चलेगा, और लेफ्ट से राइट आएगा तो उल्टा चलेगा, तो ठीक है। यहाँ पर रेड पे हम टच करेंगे और फिर देखेंगे येलो पे ये उल्टा चलेगा, और ब्लैक पे, रेड और ब्लैक पे ये सीधा चलेगा, तो ठीक है। येलो वाले को हम बीच में डाल देते हैं, ये स्टार्टिंग का वायर है, और रेड वाला इसमें रनिंग है, और ब्लैक रेड वाला जो है कॉमन है और ब्लैक वाला रनिंग है। देखेंगे ये 100% सही चल रहा है, और इसमें जो साउंड का प्रॉब्लम था वो भी बिल्कुल ओके हो गया है। तो दबा के शेयर करेंगे मेरे भाई, और जो फॉलो नहीं किया है वो फॉलो भी कर लेंगे।